हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको लिनोवो का जो लैपटॉप स्क्रीन के सामने दिख रहा है, ये लैपटॉप को आज हम सर्विस करेंगे। ये लैपटॉप में जो प्रॉब्लम आ रही है वो ऐसा है कि ये काफ़ी हीट होके बंद हो रहा है। तो इसका सलूशन क्या करें मैं आपको बताता हूँ। वीडियो में बने रहिए दोस्तों, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल में बने रहिए दोस्तों। पहले तो हम क्या करेंगे कि लैपटॉप के सारे स्क्रू जो हैं वो हम खोल लेंगे। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करेंगे तो आगे के भी वीडियो आपको मिलते रहेंगे। बहुत इजी तरीका मैं आपको बताऊंगा सर्विस का, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और वो गर्म होने की वजह से क्या हो रहा है कि लैपटॉप बंद हो जा रहा है। बंद होने के बाद वो अचानक हार्ड डिस्क अचानक बंद हो जा रही है, तो इसलिए विंडोज़ में भी ब्लू डंप आ रहा है। तो उसका भी सलूशन यही है कि एक बार हम सर्विस करके देखते हैं लैपटॉप को। वीडियो को अंत तक देखिएगा कि लैपटॉप को सर्विस कैसे करते हैं। लिनोवो का लैपटॉप है। ये सारे स्क्रू मैंने खोल दिए हैं। अब लैपटॉप खोलने का तरीका ये है कि आप किसी ट्यूज़र यूज़र से मत खोलिए, ओपनर होगा तो उससे खोलिए, जिससे आपके लैपटॉप में कोई स्क्रैच नहीं आएगा। देखिए खोलने का तरीका ये है कि ये जो कॉर्नर है यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये एक ऐसा लाइन दिख रही होगी, उसमें आपको थोड़ा सा इसको पुश करके डालना है। ये सबसे बड़ा टास्क लोगों को लगता है खोलने का, लेकिन ये इतना ईजी है, लोगों को पता नहीं है। और मैं बहुत आसानी से देखिए खोल रहा हूँ, और कुछ नहीं करना है इजीली, बस ये ओपनर को आपको बस इसके अंदर से मूव करना है। लोग काफ़ी खींचातानी करते हैं, बॉडी को तोड़ देते हैं, स्क्रैच ले आते हैं, बट कुछ नहीं करना है, एकदम ईजिली खुल जाता है दोस्तों। बाद में थोड़ा थोड़ा पुश कर देना है। बहुत ईजिली खुल रहा है दोस्तों। देखिए ये लैपटॉप खुल गया, काफ़ी धूल मिट्टी अंदर, इसकी वजह से ये गर्म होकर बंद हो रहा है। फ़ैन की हालत देखिए क्या है, दिख रही है आपको, पूरा धूल से लोडेड है एकदम। ये देखिए इधर भी काफ़ी कचरा है। तो पहले हम एक काम करते हैं, पहले इसको सर्विस करते हैं। सबसे पहले आपको एक काम करना है कि आपको ये बैटरी का कनेक्शन निकाल देना है, जिसकी वजह से आपके मदरबोर्ड पे सर्विस करते हो कुछ भी प्रॉब्लम ना आए। तो ये सबसे पहले आप बैटरी का कनेक्शन निकाल दीजिए। बैटरी में कनेक्शन निकालने के बाद हल्का सा ब्रश लीजिए साफ़ वाला, और जो ऊपर ऊपर के जो है डस्ट, उसको पहले क्लीन कर लीजिए। पूरी तरह ध्यान से देखिएगा वीडियो को, जो मैं कर रहा हूँ बहुत सिंपल तरीका है, कोई भी हार्ड नहीं है। लेकिन सबसे पहले अपने लैपटॉप की बैटरी का कनेक्शन निकाल दीजिएगा दोस्तों, कुछ भी काम करने के पहला। ये मैंने थोड़ा ऊपर ऊपर क्लीन कर दिया है। अब हम खोलेंगे फ़ैन को। ये फ़ैन के देखिए 1 2 3 स्क्रू है। ये स्क्रू, पहला स्क्रू निकाला मैंने, ये दूसरा स्क्रू निकाला, ये तीसरा स्क्रू निकाला, और ये फ़ैन के ऊपर देखिए वाईफाई की केबल लगी हुई है। पहले तो हम फ़ैन का कनेक्शन आराम से निकालेंगे, क्योंकि वायर बहुत पतली होती है। फिर वाईफाई का कनेक्शन हम लोग इस तरीके से, वायर इसमें लगी हुई रहती है। ये मैंने फ़ैन निकाल दिया है। देखिए पूरा डस्ट से भरा हुआ है, दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है दोस्त कितना कचरा है। तो हम फ़ैन को पहले क्लीन कर लेते हैं। मैं थोड़ा साइड में क्लीन कर लेता हूँ, स्क्रीन पे नहीं दिखेगा। क्लीन करने का तो दिखाने की ज़रूरत है नहीं, क्लीन करने तो आता होगा आपको फ़ैन को, तो भी दिखा देता हूँ। पहले ये धीरे धीरे हल्का हल्का इसको क्लीन करिएगा। फ़ैन को अच्छी तरह, उसका जो विंग, जो उसके अंदर जो घूमता है जो पंखा है, वो तो एकदम क्लीन होना चाहिए, अंदर कोई कचरा नहीं फंसा वो देखिएगा। फिर आपके पास ऐसा ब्लोअर पंप होगा छोटा वाला, वो इधर रख के ऐसा मारिएगा तो ये फ़ैन घूमेगा, तो जो कचरा अटका हुआ होगा ना वो भी निकल जाएगा।
फ़ैन को अच्छी तरह क्लीन कर लीजिए एकदम क्योंकि ये फ़ैन ही इसके अंदर की जान है जो इसको ठंडा रखता है और लैपटॉप आपका हेल्दी रहेगा अगर फ़ैन प्रॉपरली क्लीन रहेगा तो इसको पूरा प्रॉपरली हम लोग क्लीन कर लिए। क्लीन करने के बाद इसको मेरे पूरे कपड़े गंदे हो जाते हैं इसमें, बट रोजी रोटी का मामला है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, फ़ैन तो हमारा हो गया क्लीन। अब हम इसको जो फ़ैन के नीचे जो कचरा था उसको क्लीन कर देंगे। देखिए दोस्तों, पहला ना मदरबोर्ड निकालने की कोई ज़रूरत है नहीं, ठीक है, क्योंकि हम सिर्फ फ़ैन को क्लीन कर रहे हैं और मदरबोर्ड को निकालने की इससे खास ज़रूरत नहीं है। सिर्फ हम ये जो हीट सिंक है, ये जो प्रोसेसर के ऊपर हीट सिंक है वो खोलेंगे, क्योंकि वो खोलना इसलिए ज़रूरी कि अंदर का थर्मल पेस्ट हमको उसमें चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि पहले का कंपनी का होगा तो वो सूख गया होगा, जिसके वजह से प्रोसेसर को कूलिंग में सपोर्ट नहीं मिल पाता है। इसलिए हम क्या करेंगे, पहले ये निकाल लेंगे। ये हीट सिंक को निकाल लिया, देख रहे हैं पेस्ट पूरी तरह सूख गया है, पूरी तरह एकदम सूख गया है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये जो हीट सिंक के ऊपर का जो पहले जो पुराना पेस्ट है वो निकाल देंगे। इसको इस तरीके से रिमूव करके पूरा निकाल देंगे, क्लीन कर देंगे। पूरा क्लीन करेंगे, पूरा प्रॉपरली। ठीक है, अब ये जो दिख रही है जाली, इसको क्लीन करेंगे। आपके पास जो आप सुबह ब्रश करते हैं ऐसा टूथब्रश होगा, ठीक है, उससे आप ये जाली के अंदर इसको डाल के क्लीन करिए। एकदम इजी तरीका बता रहा हूँ दोस्तों, आप घर पे भी कर सकते हैं। टेक्नीशियन है तो आप टेक्नीशियन हैं तो ऐसा करिए, अगर आप यूज़र हैं तो आप खुद भी कर सकते हैं। बहुत इजी है, बहुत इजी है, कोई भी डिफ़िकल्ट नहीं है। लिनोवो का ये लैपटॉप सर्विस करना बहुत इजी है। वीडियो काफ़ी लंबी होगी बट आपके लिए फ़ायदेमंद है, आप देखते रहिए। ये हो गया क्लीन। ये जो छेद हैं ये पूरे दिख रहे हैं, ये पूरे क्लीन, देखिए आर पार दिख रहे हैं ना, ये पूरा ऐसा आर पार दिखने चाहिए, मतलब ये टोटली क्लीन है। अब इसको साइड में रखते हैं। अब ये दिख रहा है प्रोसेसर। अब प्रोसेसर के ऊपर जो पहले का जो पेस्ट है वो रिमूव कर देंगे। बहुत सावधानी से करिएगा दोस्तों। अभी हम मदरबोर्ड पे हाथ लगा रहे हैं। मदरबोर्ड पे हाथ लगाने का मतलब बहुत केयरफुल्ली काम करना है आपको। छोटी छोटी कंपोनेंट होते हैं, उसको कुछ इफ़ेक्ट नहीं होना चाहिए। थोड़ा उसको भी पंप मार देंगे। ठीक है, अब ये हो गया हमारा प्रॉपरली, प्रोसेसर क्लीन हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस पर थर्मल पेस्ट इंसर्ट करेंगे। ठीक है, तो थर्मल पेस्ट इंसर्ट करेंगे नया वाला। ये हो गया, पेस्ट लग गया हमारा। ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छे से वो कर देते हैं। थोड़ा सा वो फैला दिया हमने। अब हम अपना वापस से जो क्लीन किया हुआ हीट सिंक है वो वापस से उस पर लगाएंगे। ठीक है, प्रॉपरली देखिए बैठना चाहिए, पेस्ट जो यहाँ वहाँ नहीं हो। वन टाइम में बिठाइए, ज़्यादा हिलाना नहीं है उसको। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब इसके स्क्रू प्रॉपरली टाइट करेंगे। पहला थोड़ा हल्का घुमाइए, फिर दूसरा वाला हल्का घुमाइए। सब एक स्क्रू को डायरेक्टली टाइट नहीं करना है, सबको इक्वली थोड़ा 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 टाइट करना है। ठीक है, ये तरीका है प्रोसेसर का स्क्रू लगाने का। लोग एक ही साइड में पहला टाइट कर देते, वो नहीं करना है, क्योंकि अंदर चिप है। चिप को बैलेंसली उसको फिट करना चाहिए, बहुत ही काम की चीज़ है।
मतलब एक स्क्रू को पहले आप थोड़ा सा टाइट करिए, फिर दूसरे को थोड़ा सा, ऐसा चारों को इक्वली बैलेंस करके आप स्क्रू को टाइट करिए। बहुत बारीक बारीक चीज़ें आपको बता रहा हूँ, इसलिए वीडियो लंबा हो रहा है, नहीं तो मैं फास्ट फॉरवर्ड करके वीडियो बना देता, बट मैं सोच रहा हूँ कि आपको पूरा डिटेल में बताऊँ, इसके लिए आप ये वीडियो लंबा हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, ये हमारा प्रोसेसर का हो गया है स्क्रू बराबर टाइट, ठीक है। अब हम फ़ैन लगाएंगे। फ़ैन हमारा हो चुका है क्लीन प्रॉपरली। पहले हम क्या करेंगे कि ना इसका कनेक्शन पहले लगा दीजिए फ़ैन का, क्योंकि कभी कभी क्या होता है हम पूरा फिट करने के बाद भूल जाते हैं, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि फ़ैन का अगर कनेक्शन आपने नहीं लगाया तो आप भूल जाएंगे। तो सबसे पहले फ़ैन फिटिंग के पहले आप उसको कनेक्शन लगा दीजिए, जिसकी वजह से आप भूलेंगे नहीं। ये वाईफाई की केबल जैसी लगी थी वैसे लगा दीजिएगा प्रॉपरली। ठीक है, अब ये फ़ैन हमारा एकदम परफेक्टली बैठ गया है। क्या देखिए हिल विल तो नहीं रहा है, क्योंकि देखिए सब जगह प्रॉपरली उसका साँचा बना हुआ है। तो हम पहला स्क्रू लगा देंगे, इसमें भी यही करना है, पहले हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा टाइट कर देना है, क्योंकि बैलेंस बना रहता है। एक साइड आप कर दोगे ना तो वो उस तरफ खींचा चला जाता है। ये इधर का स्क्रू नहीं है, इधर का है। टेक्निकल काम करते वक्त दिमाग शांत रखना है, शांति से एकदम करना है, कोई घाई नहीं करना है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, और कमेंट करिएगा कैसा लगा। अगर आपको कुछ टेक्निकल इशू है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करता हूं कि मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं या जिनके भी क्वेश्चन आंसर है मैं देता हूं, जहां तक हो सके वहां तक पॉसिबल है। तो आपको भी कुछ टेक्निकल इशू आती है तो आप मुझे ये इस पर कमेंट कर सकते हैं, मैं आंसर करूँगा। तो दोस्तों ये अपना सर्विस हो गया है, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसी लगी, ये इस तरीके से देखिए लैपटॉप को सर्विस करते हैं। और अभी फ़ैन देखिए पहले और अभी कितना मस्त घूम रहा है, क्लीन नीट है। और ये आप लैपटॉप चालू करेंगे बहुत फर्स्ट क्लास चलेगा। तो इस तरीके से स्मॉल में प्यार से ऐसा सर्विस करिए, मेन पार्ट जो मैंने सर्विस का आपको बताया। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए। थैंक यू दोस्तों।